मैं तो या ना रह पाऊंगी, अरे रेत में धस कर फंस जाऊंगी। मैं तो यहाँ ना रह पाऊंगी, रेत में धस कर फंस जाऊंगी, रेत में धस कर फंस जाऊंगी। ऊंट बेचारा फिर बोला, लोमड़ी बहना, मैं तुम्हें कोई तकलीफ नहीं होने दूंगा, तुम रेत से मत घबराओ। मैं जहाज रेगिस्तानों का रेत पे सरपट दौड़ू, आगे ही आगे मैं निकलू सबको पीछे छोड़ू। मैं जहाज रेगिस्तानों का रेत पे सरपट दौड़ू, बम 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 बम, आगे ही आगे मैं निकलू सबको पीछे छोड़ू, बम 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 बम। भला मेरे रहते तुम रेत में क्यों धसोगी, मैं तुम्हें हर जगह अपनी पीठ पर बिठा कर ले जाऊंगा। मक्कार लोमड़ी को भला और क्या चाहिए था, वो थोड़े नखरे करके आखिर ऊंट के साथ रहने को तैयार हो गई। अच्छा रह जाऊंगी यहाँ, तुम भी भैया याद करोगे, मिला था कोई अच्छा साथी। हाँ तुम भी भैया याद करोगे, मिला था कोई अच्छा साथी। अब तू चंपा लोमड़ी के ठाट मत पूछो, दिन भर मस्ती से खेलती कूदती, भूख लगती तो ऊंट के साथ नदी पार जाकर खरबूजों के खेत में जी भर के खरबूजे खाती। ठाट हो गए चंपा जी के, ठाट हो गए चंपा जी के खेल कूद और पीना खाना, ठाट हो गए चंपा जी के खेल कूद और पीना खाना, करना कोई काम नकाज सिर्फ छेड़ना दिन भर साज। ठाट हो गए चंपा जी के खेल कूद और पीना खाना, करना कोई काम न काज सिर्फ छेड़ना दिन भर साज। ठाट हो गए चंपा जी के। कुछ दिन तो बड़ी मस्ती में कटे, लेकिन चंपा तो चंपा थी, सही ढंग से रहना तो उसने सीखा ही नहीं था। जब भोला भाला ऊंट उसे अपनी पीठ पर बैठाकर कहीं ले जाता तो चंपा राग अलापती, अरे देखो आई चंपा रानी, अरे सदा बजाती मन का बजा, चंपा की है शोभा न्यारी, सदा ऊंट पर करे सवारी। अरे चल मेरे ऊंट, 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 चल मेरे ऊंट। अरे देखो आई चंपा रानी, हाँ सदा बजाती मन का बाजा, चंपा की है शोभा न्यारी, अरे सदा ऊंट पर करे सवारी। हो चल मेरे ऊंट, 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 चल मेरे ऊंट। ऊंट को मन ही मन बुरा तो लगता, लेकिन वो कुछ कहता नहीं था। ऐसे ही कुछ दिन और बीत गए, चंपा की मक्कारियां बढ़ती जा रही थीं। आखिर एक दिन तो चंपा ने हद ही कर दी। दिन भर मौज मस्ती के बाद रात को चंपा और ऊंट नदी के पार खेतों में खरबूजे खाने गए। चंपा का पेट तो
दो तीन खरबूजे खाकर ही भर गया। लेकिन ऊंट तो बहुत लंबा चौड़ा था, अरे उससे तो कई खरबूजे खाकर ही चैन पड़ता था। अभी ऊंट ने 8-10 खरबूजे खाए ही थे कि चंपा बोली, भाई ऊंट, मेरा मन तो राग अलापने का कर रहा है। ठंडी हवा चल रही है, चारों तरफ चांदनी फैली है, मैं तो राग अलापूंगी। हाँ अपना ये राग, अब हम नदी के उस पार पहुंच जाएंगे। चंपा, अरे चुप हो जाओ, चुप हो जाओ। अभी ऊंट चंपा को मना ही रहा था कि खेतों के रखवाले आ गए। दे दनादन, दे दनादन, डंडों से ऊंट की खूब मरम्मत की, खूब पिटाई की, क्योंकि चंपा तो पहले से ही रफू चक्कर हो चुकी थी। और अब दोस्तों, खूब मार खाकर हांफता कांपता करहाता बेचारा ऊंट जब नदी के किनारे पहुंचा तो चंपा वहां बैठी उसका इंतजार कर रही थी। ऊंट को देखते ही चंपा आंखें मटकाकर बोली, कहो कैसा लगा मेरा राग, आया ना मजा? अरे ऐसा राग तुमने ना कभी सुना होगा ना सुनोगे। ऊंट बेचारा क्या कहता, वो अपनी चोटों को सहलाता हुआ बस यही बोला, कहती हो ऐसा राग तो मैंने कभी ना सुना और ना कभी सुनूंगा। और फिर ऊंट ने रोज की तरह चंपा को अपनी पीठ पर बैठाया और नदी पार करने लगा। जब ऊंट और चंपा नदी की धार के बीचों बीच पहुंचे तो ऊंट धीरे धीरे पानी में बैठने लगा। अरे अब तो चंपा सारी मस्ती भूल गई और घबरा कर बोली, अरे अरे क्या कर रहे हो भाई, अरे अरे ऐसा ना करो, मैं डूब जाऊंगी। अगर नहीं भाई, आज तो मेरा मन नदी में खूब गोते लगाने को कर रहा है। लेकिन पहले मुझे नदी पार तो छोड़ दो, फिर लगाना जी भर कर। भाई पहले मैं पानी में खूब गोते लगाऊंगा, फिर तुम्हें उस पार छोड़ूंगा। लोमड़ी जब काफी गोते खा गई और डर के मारे अधमरी हो गई तो ऊंट को उस पर दया आ गई। वो लोमड़ी को सही सलामत नदी के किनारे लाया और बोला, अरे तुम हो बहुत दुष्ट जानवर, नहीं हमारा मेल। आज बांध लो गांठ, दूसरी रोज का पक्का साथ, इसमें चले न चालाकी, नहीं है पल भर का ये खेल। ऊंट की ये बात सुनकर लोमड़ी बहुत शर्मिंदा हुई और वहां से चली गई। और दोस्तों, उसके बाद कभी लोमड़ी नदी के किनारे नहीं दिखाई दी। प्रस्तुति CIET NCERT नई दिल्ली भारत।